नगर निगम ने बिल्डोजर से सारे गरीबों के घर तोड़कर तहस नहस कर दिए। राहुल गांधी पहुंचे गरीबों के घर का मुआयना करने के लिए, सारे गरीब रोने लगे। देखिए वीडियो। मैं बेघर हो जाऊंगा, मैं कहाँ जाऊंगा? तीन बेटा कोई नहीं, हाथ जोड़ के निवेदन है सर, कुछ करा। अब आप आए हो, हमारा सहारा बनिए। आप देखिए हम कितना मजबूर हैं। तोड़ दिया